अस्सलाम वालेकुम गाइस, माय नेम इज़ उसामा ज़कीर फ्रॉम पाकटेक। आज हम आपको बताएंगे कि हाइकोजन के डीवीआर की बीप को कैसे ऑफ किया जाता है। और इन केस कभी हार्ड ड्राइव ख़राब हो जाती है या लो बैकअप स्पेस की ऑप्शन आ जाती है, एरर कोई भी आ जाता है, तो उस सूरत में बीप जो है ना वो डीवीआर रीजनरेट करता है ताकि अलर्ट मिल सके। तो उसको कुछ समटाइम इरिटेशन ज़्यादा होना शुरू हो जाती है, तो उसको बीप को क्लोज़ किया जाता है, ऑफ किया जाता है। तो कैसे कर सकते हैं हम एलसीडी के थ्रू सेटिंग से। तो हम सिंपली यहाँ पर सेटिंग्स में आ जाएंगे और इवेंट पे आएंगे। इवेंट पे आगे एक्सेप्शन पे आना है आपने। एक्सेप्शन पे जब आएंगे तो यहाँ पे इवेंट हिंट की ऑप्शन भी आ जाएगी और यहाँ से एच डी डी ऑप्शन आल पे आगे और ये अनचेक कर देना आपने सारी ऑप्शंस को, नॉर्मल लिंकेज को, बजर अलार्म को, और फिर अप्लाई कर दें। इस सूरत में आप अपनी बीप को, हाइकोजन के डीवीआर की बीप को क्लोज कर सकते हैं।